ये देखो कार, इसके पीछे क्या है, एक शेर है। और इसके पीछे ये कौन सी कार है, ओ वाह कितनी अच्छी लग रही है। इसके पीछे ये देखो रिक्शा, ओ वाह कितना अच्छा लग रहा है। चलो ये क्या है, ये तो एक ट्रैक्टर है। चलो इसके पीछे देखते हैं, ओ वाह ये तो एक टेम्पो है। और ये कौन सी, ये तो बैलगाड़ी है। और ये कौन सी गाड़ी है, जेसीबी, कितनी अच्छी लग रही है। फिर इसके बाद देखते हैं, ओह वाह ये तो एक ट्रेन है। उसके आगे क्या है, एक रिक्शा है। उसके आगे एक हेलीकॉप्टर है। वाह कितना अच्छा लग रहा है। चलो चलो चलो, ये क्या है, ये तो एक कूड़े वाले, ये देखो एक स्कूटर। उसके आगे क्या है, एक डंपर ट्रक। ये देखो छोटी जेसीबी। चलो अब इस जेसीबी को हम चढ़ाते हैं पुल पर। चलो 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 देखते हैं। वाह ये क्या है, ये तो एक डंपर ट्रक है बड़ा सा। उसके पीछे एक ट्रैक्टर है। चलो इस जेसीबी को पहले चलाते हैं। ओ ओ वाह ये तो नीचे आ गया। चलो इसको यहाँ पर रख देते हैं। चलो अब इसको चलाते हैं। ये देखो, चलो इसको साइड में कर देते हैं। चलो अब ये वाला ट्रक चढ़ाएंगे। ओह वाह ये देखो। चलो इसको भी हम साइड में रख देते हैं। इस ट्रक को आगे आने देते हैं। अब ये वाला ट्रक चलाएंगे। चलो चलो इसके ऊपर चलाते हैं। इसको यहाँ पर रख देंगे। ओह वाह ये क्या है, ये तो एक शेर है। उसके बगल में ये देखो डुगडुगी ऐसे रहता है। ओह वाह कितना अच्छा लग रहा है। चलो अब क्या चलाएंगे, ये वाली कार। चलो इसको चलाते हैं, देखो कैसे चलता है। इसकी हम डोरी खींचेंगे और देखेंगे ये कैसे चलता है। चलो अब इसको हम छोड़ते हैं। ओ वाह वो देखो वहाँ पहुँच गया। चलो अब हम रिक्शे को चलाते हैं। इसकी हम चाबी भरेंगे। चलो इसकी हम चाबी भर देते हैं। देखो अब चलेगा। ओ शिट ये तो यहाँ पर फंस गया। चलो इसको हम सीधा कर देते हैं। ये देखो अब उसके बाद हम चलाएंगे ये स्कूटर। चलो स्कूटर को चलाते हैं, इसको ऐसे। ओह वाह ये देखो कितना अच्छे से वहाँ पहुँच गए। अब हम ये वाली हेलीकॉप्टर चलाएंगे। चलो इसकी हम डोरी खींचते हैं। चलो ये देखो, ओ शिट यहाँ लड़ गया। चलो इसको फिर से चलाते हैं। अब देखो, ये देखो वहाँ पहुँच गया। अब ये वाला रिक्शा चलाएंगे। चलो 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 इसकी हम चाबी भरते हैं और देखते हैं कैसे चलेगा। चलो ये देखो इसकी हमने चाबी भर दी है। फिर से एक बार भरते हैं। अब देखो चलेगा। ओह वाह ये देखो यहाँ स्कूटर में लड़ गया। चलो अब हम क्या चलाएंगे, ये वाली ट्रेन। चलो ट्रेन चलाते हैं। ओह वाह कितना अच्छा लग रहा है। चलो ये वाली ट्रक चलाते हैं। ये देखो, फिर ये आगे वाली ट्रक है, इसको भी हम चलाएंगे यहाँ पर। इसको चलो फिर से चलाते हैं। इसको पहले हम दूसरे साइड से कर लेते हैं। फिर देखो, ओह वाह कितना अच्छा लगा। चलो वो पहुंच गया। अब क्या चलाएंगे, ये वाला। चलो ये देखो इसके पीछे ये लगा हुआ है। चलो देखो इसको ऐसे चलाते हैं। ये देखो वहाँ पहुँच गई। ओह वाह ये क्या है, ये तो टेम्पो है। चलो इसको भी चलाते हैं। ओह वाह ये देखो ये देखो।
चलो अब क्या है, अब ये बैलगाड़ी, चलो इस बैलगाड़ी को चलाते हैं। ये देखो क्या है, चलो ये देखो, ये चला रहे हैं। ओ वाह, चलो चलो इसको हम फिर से चलाते हैं, इसको घुमा लेते हैं, फिर इसकी हम डोरी खींचेंगे, ये लगी हुई है। चलो ये देखो, ओ वाह, वहाँ पहुँच गया। चलो ये देखो डुगडुगी, ओ वाह, ये कौन सी कार है। चलो इस कार को चलाते हैं और देखते हैं। ये देखो, चलो इसको उठा के यहाँ पर रख देते हैं। चलो अब कौन सी गाड़ी, ओ ये देखो ट्रेन, ये देखो बस। चलो इसको साइड में कर देते हैं, इस बैलगाड़ी को यहाँ लेकर आते हैं। और ये देखो जेसीबी, जेसीबी, ओ वाह, कितना अच्छा लग रहा है। चलो इसको साइड में कर दिया। ओ वाह, ये कौन सी कार है, ये देखो, इसके पीछे तो शेर है। चलो इसको भी हम चलाते हैं, देखते हैं कैसे चलेगा। ओ वाह, ये देखो कितना अच्छा लग रहा है। ओ वाह, ये तो शेर है। ये कौन सी ट्रक, कितनी बड़ी ट्रक है, इसके पीछे भी एक शेर है। ओ वाह, कितना अच्छा लग रहा है। चलो अब हम क्या चलाएंगे, चलो देखते हैं। ये देखो ट्रेन, चलो इस ट्रेन की हम डोरी खींचते हैं और चलाएंगे। वो शिट, यहाँ तो हेलीकॉप्टर में लड़ गया। चलो फिर से इसको देखते हैं, हेलीकॉप्टर को चलाएंगे। चलो ये देखो अभी जाएगा। ओ शिट, ये तो यहाँ लड़ गया। चलो इसको उठा के यहाँ रख देते हैं। और ये ट्रैक्टर, चलो इसको हम साइड में कर देते हैं, इसको यहाँ रख देते हैं। और ये भी देखो लोड हो गया है। चलो इसको भी हम यहाँ ले आते हैं। चलो इसको हम साइड में लगा देते हैं, ये भर के। चलो ये देखो टेम्पो, चलो इसको भी हम यहाँ लेकर आते हैं, यहाँ फिर इसको यहाँ पर लोड कर लेते हैं। फिर उसके बाद देखते हैं। ओ ये देखो रिक्शा, चलो रिक्शे को चलाते हैं। ये देखो कितना अच्छा लग रहा है। चलो इसी को चाबी भरते हैं। ये देखो, ये देखो स्कूटर, इसको स्कूटर को चलाते हैं। ये देखो, इसको फिर से चलाते हैं, इसको ऐसे चलाते हैं। देखो इसको हम यहाँ पर लोड कर लेते हैं। चलो इस ट्रक, ये ट्रक भी भर गया। चलो इसको भी हम साइड में कर लेते हैं। देखो ये ट्रक भी लोड हो गया। चलो इसको हम साइड में कर लेते हैं। अब क्या बचा, ये देखो बैलगाड़ी। चलो देखो बहुत सारे टॉयज हैं। वीडियो पसंद आई तो लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।